नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल घरेलू उपचार में। आज हम बात करने जा रहे हैं खांसी के इलाज के बारे में। काली मिर्च में 4 गुना गुड़ मिलाकर आधा आधा ग्राम की गोलियां बना लें। दिन में 3-4 गोलियां चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। काली मिर्च तथा मिश्री बराबर मात्रा में लेके पीस लें। इसमें इतना ही देसी घी मिलाएं कि गोली बन जाए। झरबेरी के बेर के बराबर की गोलियां बना लें। एक एक गोली दिन में 4 बार चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। यह गोली खांसी के अलावा ब्रोंकाइटिस व गले की खराश और गला बैठने में काफ़ी लाभदायक होती है। मुनक्का के बीज निकालकर इसमें 3 काली मिर्च रखकर चबाएं तथा मुख में रखकर सो जाएं। 4-5 दिन में ही खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। 1 से 2 ग्राम मुलट्ठी का चूर्ण 5 से 20 ग्राम तुलसी के रस में मिलाकर शहद के साथ चाटने से खांसी से काफ़ी राहत मिलती है। 4-5 लौंग भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में लाभ होता है। 2 ग्राम काली मिर्च पाउडर एवं 1.5 ग्राम मिश्री का चूर्ण मिलाकर दिन में 3 से 4 बार 1-1 ग्राम की मात्रा में शहद से चाटने से काफ़ी लाभ मिलता है। हल्दी के टुकड़े को घी में सेककर रात को सोते समय मुख में रखने से और कफ में काफ़ी फ़ायदा होता है। दोस्तों, ये खांसी के कुछ घरेलू उपचार हैं जिनकी मदद से आप अपनी खांसी का इलाज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।